सत श्री अकाल एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। चलिए आज मैं आपको सिखाती हूँ लेमन चिकन। आइए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। आप चिकन ले लीजिए, फिर उसको धोकर साफ़ कर लीजिए। फिर आप चाकू से उसके बीच में कट लगा लीजिए। अब आप दही ले लीजिए, उसको अच्छे से फेंट लीजिए। अब आप चिकन के ऊपर नमक डाल दीजिए। काली मिर्च पाउडर डाल दीजिए। और दही डाल दीजिए। और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब आप इसके ऊपर नींबू निचोड़ दीजिए। और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब आप इसको आधे से 1 घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दीजिए। अब आप एक कढ़ाई ले लीजिए, उसमें देसी घी डाल दीजिए। आप चाहें तो इसको बटर में भी बना सकती हैं और बटर भी डाल दीजिए। आप ऑयल में भी बना सकती हैं, पर देसी घी बटर से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और इसको पिघलने दीजिए। जब ये मेल्ट हो जाए तो आप इसमें बारीक कटा लहसुन डाल दीजिए। और इसको फ्राई होने दीजिए। जब लहसुन हल्का सा गुलाबी हो जाए तो आप जो हमने चिकन को मैरिनेट करके रखा था वो डाल दीजिए। और अच्छे से इसको मिक्स कर दीजिए। बीच बीच में आप इसको हिलाते रहिएगा और इसको फ्राई होने दीजिए। अब आप इसके ऊपर थोड़ा सा नमक और डाल दीजिए। नमक ध्यान से डालिएगा, हमने पहले भी डाला है। और काली मिर्च का पाउडर भी डाल दीजिए। अब आप इसमें हरी मिर्च को काट के डाल दीजिए। आप चाहें तो बारीक भी काट सकती हैं, मैंने थोड़ी मोटी काटी है। अब आप इसके ऊपर दही डाल दीजिए और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और इसको ढककर पका लीजिए। जब चिकन पक जाए तो आप इसके ऊपर गरम मसाला पाउडर डाल दीजिए। और मिक्स कर लीजिए। अब आप इसके ऊपर आप मलाई डाल दीजिए। ये घर की मलाई है, अगर आपके पास क्रीम है तो आप उसको भी डाल सकती हैं। और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए।
जब चिकन पक जाए तो आप इसके ऊपर बारीक कटा हरा धनिया डाल दीजिए और इसको सर्व कर लीजिए। अब हमारा लेमन चिकन बनकर तैयार है। आप मेरे इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर मेरे चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी करिएगा। थैंक यू।